नमस्कार। राधा की रसोई में आपका स्वागत है। आज हम आपको तुलसी चाय बनाना सिखाएंगे। इस तुलसी चाय को आप पूरे सर्दी सीजन पीजिए, यह बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है। आज हम बना रहे हैं तुलसी चाय, जिसके लिए मैंने गैस पर एक सॉसपैन चढ़ा लिया है। उसमें डाल देंगे 1 गिलास के लगभग पानी और पानी को अच्छे से बॉयल होने देख सकते हैं। पानी में अच्छे से उबाल आने लगा है। उसमें डाल देंगे हम तुलसी की पत्ती, देंगे बिल्कुल 1 चुटकी चाय की पत्ती, 4-5 काली मिर्च, 1 छोटा टुकड़ा अदरक, 2 लौंग, 1 छोटी इलायची, 1 टुकड़ा दालचीनी। अब हम इन सारी चीज़ों को कूट लेंगे। कूट कर उसमें डाल देंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से कूट लिया है। अब हम इसी में डाल देंगे और चाय को 5 मिनट और पकने देंगे। चाय में अच्छे से उबाल आ रहा है। ऐसे तो इस चाय में न तो गुड़ डालते हैं न तो चीनी, लेकिन अगर आप चाहें तो 1 गुड़ डाल सकते हैं और गुड़ को भी गला लेंगे। उसके बाद चाय बनकर तैयार है। चाय बनकर तैयार है। अब हम इसको छान लेंगे। आप देख सकते हैं बहुत आसान तरीके से तुलसी चाय बनकर तैयार है। आप लोग भी इस रेसिपी को ट्राई करिए। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए। इस तुलसी चाय को आप पूरे सर्दी सीजन पीजिए। सर्दी, खांसी और बुखार को हमेशा के लिए दूर रखिए।